हेलो एवरीवन, वेलकम है आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, आप लोग के सामने है गोदरेज कंपनी का हाइड्रोलिक फिटिंग जो कि बेड का है। तो चलिए मैं आपको बॉक्स ओपन करके दिखाता हूँ इसमें हमको क्या क्या मिला है। तो चलिए फटाफट बॉक्स ओपन कर लेते हैं। अभी आपको ये छोटा बॉक्स जो दिख रहा है उसमें है गैस पंप। तो देखिए आपको एक जोड़ी इसमें गैस पंप मिल जाता है जो कि एक राइट में लगता है, एक लेफ्ट में लगता है। इसकी वेट की बात करें तो ये टोटल 150 केजी है दोनों मिला के, यानी पर यूनिट 75 केजी। इस पर नंबर भी दिया हुआ है 1500 यन। और ये बड़ा बॉक्स ओपन करने पे हमको मिलता है 2 फ्रेम। आपको 2 पैकेट दिख रहा होगा। और इसके साथ में मिलेगा आपको ड्राइंग फिटिंग करने के लिए, और कुछ नट बोल्ट रहेगा जो टॉप में फिटिंग होता है। ये अभी हम पैकेट ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें कैसा है। तो देख सकते हैं आपका ये फ्रेम है जो कि टॉप और बॉक्स दोनों में फिटिंग होता है। कलर की बात करें तो इसका कलर है ग्रे। कमाल की स्मूथिंग है, बहुत ही फिनिशिंग है। ये कहीं से किधर से भी आपको हाथ में लगने वाला नहीं है ये। तो 2 फ्रेम आपको मिलता है, ये एक राइट का एक लेफ्ट का। इसके प्राइस की बात कर ले तो ये हमको हैदराबाद में मिला है 6500 रुपये का। आपके अलग अलग शहरों में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन ज़्यादा नहीं। और फिटिंग की बात करें तो फिटिंग बहुत ही बढ़िया है, मतलब पैसा सुल फिटिंग है। लगाने पे आपको मालूम पड़ेगा, मैं लगाया भी हूँ और लास्ट में आपको थोड़ी सी झलक भी दिखाता हूँ।